है तो आज हमारा शेफ बोलेगा बिरयानी कैसे बनाएगा। तो शेफ बीसीडी न्यूज़ में आपका स्वागत है बहुत बहुत। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये जो चिकन बिरयानी है ना शेफ, चिकन बिरयानी सबसे पहले चिकन बिरयानी बनाने के लिए क्या चाहिए शेफ? लगन चाहिए। लगन चाहिए। गैस चाहिए। गैस चाहिए। और राइस चाहिए। राइस चाहिए। टमाटर चाहिए। टमाटर चाहिए। अच्छा, तो ये देखिए गाइस, आप लोग देख सकते हैं पागल वाला चिकन बिरयानी। जो खाएगा पागल हो जाएगा, पागल होकर घूमेगा। तो शेफ आपका नाम क्या है शेफ? सॉरी सर? नौशाद आलम। नौशाद आलम जी। ओके, तो आप कितना साल से इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं? 10 साल से। 10 साल से जी। 10 साल से आप बिरयानी बना रहे हैं? जी सर। सर ठीक है, फिर ठीक है शेफ, मिलते हैं दूसरा वीडियो में। हेलो गाइस, वी हैव अनदर शेफ है, शेफ सकाइना। तो शेफ बीसीडी न्यूज़ में आपका स्वागत है। तो आप क्या बना रहे हैं? मैं ये रोस्ट चिकन लेग बना रही हूँ। रोस्ट चिकन लेग। ओके, ये किसमें कौन सा सेक्शन में यूज होता है शेफ? ये हमारा जॉस्पर ग्रिल में यूज होता है। ओके, कंप्लीटली गोल्ड बेस्ड ग्रिल है। ओके, तो आप बीवाजी में काम किए हुआ कितना साल से काम कर रहे हैं? 4 इयर्स। 4 इयर्स। 4 इयर्स कंप्लीट। ओके, तो कैसा लग रहा है आपको बीवाजी में काम करके? अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है। ओके, तो इसी तरह हम चलते हैं दूसरा शेफ के साथ। तो शेफ वी हैव अनदर शेफ हियर, न्यू वाइस शेफ। हेलो शेफ। हेलो, हाउ आर यू? सुपर सेक्सी। आप क्या बना रहे हैं? व्हाट आर यू मेकिंग? वेगन बर्गर। ओके, वेगन बर्गर। ओके, तो आप बीवाजी में काम कब से कर रहे हैं? बीवाजी में 2 साल हो गए। 2 साल। हां। ओह वाओ, व्हाट अ लुक। लुक एट द गाय। मेरा नाम कृतिन आर्या, शेफ कृतिन। ओके, मतलब अभी आप बर्गर सेक्शन में हो? हाँ, अभी बर्गर और सैलेड देख रहा हूँ। ओके, तो कैसा लग रहा है आपको बीवाजी में काम करके? बीवाजी में काम करके बहुत अच्छा लग रहा है, इसलिए 4 साल तक रुक गए। अच्छा नहीं लगता तो पहले चले जाते। आपका मुझे बहुत बढ़िया है सर। थैंक यू सो मच। बहुत लड़के यही बात बोलते हैं। आज नोटिस किया मैंने, कैमरा में और अच्छा था। वाह। आपका नाम? My name is Farokh Chandri. I am from Nepal. ओके, तो आप इधर बीवाईजी में काम किया हुआ कितना साल से काम कर रहे हो? मैं 2 साल से काम कर रहा हूँ बीवाईजी में। कैसा लग रहा है आपको काम? अच्छा भी लग रहा है, बुरा भी लग रहा है इधर। क्यों यार, बुरा क्यों लगेगा? इतना अच्छा काम मिला है तो। बुरा ऐसा है, काम बहुत है लेकिन पैसा भी बहुत है, लेकिन कौन से सेक्शन में काम कर रहे हो? मैं तंदूर डिपार्टमेंट। तंदूर डिपार्टमेंट। अरे कौन सा पोस्ट कमी होने? तो देखिए गाइस, ये तंदूर सेक्शन है वाला बिग कुश्ती में। so hello guys, finally we are reached on Asian section, so we have one more chef here. His name is chef. आपका नाम क्या है? Tanmay. तन्मय क्या? और कहाँ गए आप शेफ? कोलकाता। कोलकाता। ओके, तो आप इधर कौन से सेक्शन में काम करते हो? एशियन। एशियन सेक्शन। कौन सा पोस्ट? कॉम्युनिटी 1 में। अभी आप क्या बना रहे हो? अभी बाल बना रहा हूँ। दिखाइए बना के, कैसे बनाते हो? बना रहा हूँ, अभी स्टीम हो रहा है इसके अंदर पे। ओके, स्टीम होने के बाद बना के दिखाएंगे। ओके, उतना बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपको, बहुत बहुत मुबारक है आप थोड़ा। तो देखिए गाइस, कैसे बनता है हमारे इधर ओपन भाव। तो शेफ तन्मय आपको बना के दिखा रहा है। अभी कौन सा भाव बना रहा है शेफ? नागा पोर्क भाव। नागा पोर्क भाव। तो बेसिकली ये जो हम लोग नागा पोर्क बनाते हैं वो बेसिकली हमारे जो नॉर्थ ईस्ट नागालैंड है उसका उसे बिलोंग, बिकॉज इसमें हम लोग नागा चिली ऐड करते हैं, इसलिए उसका नाम नागा पोर्क भाव रखा है। देखिए गाइस, अच्छा एक पोर्शन में 4 पीस देगा हम लोग। हाँ ओके, देखिए गाइस, जो भी बीवाईजी में आएगा इधर बिग कुश्ती हेनूर में आएगा, ये भाव खाइए और पागल हो जाइए। एकदम पागल होते घर जाइए। Finally ready. जी नागा सर, पोर्क भाव। रेडी हो चुका है? हाँ, ओके, तो अब ये किधर जाएगा? अब ये टेबल का ऑर्डर है।